तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि यहाँ पे आपके फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है, चाहे आप किसी से बात करते हैं या तो फिर आप यूट्यूब में वीडियो देखते हैं या तो फिर आप गैलरी से किसी भी वीडियो को प्ले करते हैं तो आपके फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। तो आज मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूं कि कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ। तो कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है दोस्तों, वो जो प्रॉब्लम है वो हर किसी के फ़ोन में कभी कभी देखने को मिलता है। तो बस ये एक नॉर्मल सी बात है, तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को एक बार जो है पावर ऑफ कर लेना है और ऑन करना है। तो इससे होता क्या है दोस्तों, आपके फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है। तो एक बार आप जो है इसको अप्लाई करके देखिए। अब उसके बाद आपको क्या करना है, अगर इस तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में सेटिंग का जो एप्लीकेशन होता है जिसको आप ओपन करते हैं तो सेटिंग ओपन हो जाता है। तो इसको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्लियर कैचे कर लेना है। तो क्लियर कैचे करने के बाद आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी और जो भी सेटिंग आपने गलती से कर रखी है तो वो जो है वो रीसेट हो जाएगी और आपके फ़ोन में जो है साउंड जो है वो बजने लगेगा। और उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट ट्रिक है वो ये है कि यहाँ पे कभी कभी अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आता है तो हो सकता है आपने अपने फ़ोन को अपडेट नहीं किया है, तो आप जो है सेटिंग में जाके अबाउट फ़ोन में जाके अपने फ़ोन को एक बार अपडेट मतलब सबसे पहले चेक कीजिए, अगर अपडेट का ऑप्शन है तो अपडेट कर लीजिए। तो इसी कारण से भी हो सकता है दोस्तों आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है। तो बस आप जो है इस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।